तो आप भी ऐसे साउंड इफेक्ट बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए बताता हूँ कैसे। सबसे पहले गूगल पर टाइप करना है पिक्साबे साउंड इफेक्ट। देन फर्स्ट वेबसाइट को ओपन कर लेना है। आपको यहाँ सर्च बार में जिस टाइप के साउंड इफेक्ट चाहिए वो कीवर्ड टाइप कर लेना है। देन यहाँ आपके कीवर्ड के अकॉर्डिंग साउंड इफेक्ट ओपन हो जाएंगे। देन यहाँ राइट साइड में दिए गए डाउनलोड बटन को क्लिक करके आप अपना साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। और ऐसे ही यूज़फुल वीडियो देखने के लिए अमन टेक वर्ड्स को फॉलो जरूर करें। थैंक यू।